साथियों नमस्कार। एक और बहुत ही बेहतर और यूज़फुल प्रोडक्ट मैं आपके साथ आज की इस वीडियो के माध्यम से शेयर करने वाला हूं। तो इसी तरह के यूज़फुल कंटेंट वेटनरी के रिगार्डिंग देखने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, इस वीडियो को सब्सक्राइब करें और जितना हो सके शेयर करें, ठीक है। तो गाइस, अभी हम फील्ड के केसेस नहीं अपलोड कर रहे हैं। नेक्स्ट मंथ से आपको फील्ड के केसेस भी देखने को मिल जाएंगे। काफ़ी सारे लोगों के कमेंट आ रहे थे कि फील्ड के केसेस हम क्यों नहीं डाल रहे हैं। तो नेक्स्ट मंथ से आपको जो फील्ड में वर्क करते हैं वो भी आपको देखने को मिल जाएंगे। लेकिन फ़िलहाल हमने ये प्रोडक्ट की सीरीज़ चलाई हुई है, जो कि हम प्रोडक्ट की सीरीज़ को एक बार कंप्लीट कर लेंगे तो उसके बाद हम फिर फील्ड के केसेस जो वो डालना शुरू कर देंगे, ठीक है। तो काफ़ी सारे लोग हमें फॉलो कर रहे हैं, इसके लिए मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया करना चाहता हूँ, ठीक है। और ये आप देख सकते हैं गाइस, मेरे हाथ में आज एक न्यू प्रोडक्ट है। बहुत ही इसका अच्छा जो रिज़ल्ट है। अब इसका क्या काम है वो मैं आपको बताता हूँ। ये कैफ्लॉन पाउडर है, ठीक है, कैफ्लॉन पाउडर है। और इसका यूज़ क्या है, जैसे पशु में खांसी, सर्दी, खांसी, जुकाम की कंडीशन में आप इसको दे सकते हैं। यहाँ पे सब कुछ विजिट किया होता है, ठीक है। इस पॉइंट में अगर आप देखेंगे कैफ्लॉन पाउडर, तो मतलब कि सांस के रिगार्डिंग, रेस्पिरेटरी ट्रैक के रिगार्डिंग अगर कोई इशू पशु में आता है, पशु को जुकाम हो गया है, कोल्ड कॉमन हो गया है, फीवर की कंडीशन आ गई है, तो ऐसी कंडीशन में इसको कैफ्लॉन पाउडर को हमें देना चाहिए। क्योंकि ज़्यादातर ठंड का जो टाइम होता है उस समय पशु बहुत ज़्यादा बीमार होते हैं और जुकाम की कंडीशन देखने को मिलती है, रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन हो जाते हैं। बरसात में भी पशु तो कभी भी बीमार हो सकता है, लेकिन ठंड के समय हमें ये जो कंडीशन होती है ये ज़्यादा हमें देखने को मिल जाती है। पशु थोड़े से भी भीग जाते हैं तो फिर उनमें इस तरह की दिक्कत आ जाती है। तो ऐसी कंडीशन में आप इस पाउडर को हो सके तो अपने घर में रखें। अगर आपने पशु पाल रखे हैं तो ये जो पाउडर होता है काफ़ी अच्छा इसका रिजल्ट है। 100 ग्राम की ये पूरी पैकिंग है और कफ थेरेपी के रूप में इसको यूज़ में लाया जाता है। ये आप देख सकते हैं, आयुर्वेदिक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और वेटनरी मेडिसिन है ये, इसको आप यूज़ में ला सकते हैं, ह्यूमंस के लिए नहीं है। इस चैनल पर जो भी वीडियोस अपलोड होती हैं वो सिर्फ एनिमल्स के रिगार्डिंग होती हैं। तो आप कोई भी प्रोडक्ट जो है वो घर में इंसान जो है वो यूज़ में ना लाएं, ठीक है। और जो भी यूज़ में लाएं हमेशा डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही यूज़ में लाएं, ठीक है। इसी के साथ ही हम बात करते हैं डोज रेट की, किस पशु को हमने क्या डोज देनी है। तो जैसे कि गाइस, गाय, भैंस और घोड़े हैं तो उसको 40 से 50 ग्राम यूज़ में लानी है। बछड़ा और बछड़ी के लिए या घोड़े के जो बच्चे होते हैं उनके लिए हमें 20 से 25 ग्राम यूज़ में लानी है। भेड़ और बकरी के लिए 10 से 15 ग्राम यूज़ में लानी है। उसी के साथ कुत्ता एवं सूअर के जो बच्चे होते हैं उनके लिए हमने 2 से 4 ग्राम यूज़ में लानी है, ठीक है। यानी कि 12 ग्राम हमें पर 100 kg बॉडी वेट के हिसाब से इसको यूज़ में लाना है, ठीक है। और इसको आप किस तरह से दे सकते हैं, या तो आप इसको गुड़ के साथ दे सकते हैं या फिर आप इसको सीरक में मिलाकर अपने पशु को दे सकते हैं, ठीक है। और अगर पशु बीमार है, ज़्यादा बीमार है, तो दिन में 3 बार आप इसको यूज़ में ला सकते हैं। जो डोज रेट मैंने आपको बताई है उस बेस पे आप इसको दिन में 3 से 4 बार यूज़ में ला सकते हैं। और डेली आपको लगातार 3 से 5 दिन तक तो इसको यूज़ में लाना ही, ठीक है। और प्राइस की अगर हम बात करें तो ये लगभग आपको मार्केट में 55 रुपये का देखने को मिल जाता है। ये जो 100 ग्राम की पैकिंग है ये फ़िलहाल इसका जो रेट है वो 155 रुपीज़ है। और आने वाले टाइम में इसकी जो MRP है वो ज़्यादा या फिर कम भी हो सकती है। सॉरी गाइस, यहाँ पर मैंने 150 आपको मेंशन किया है, लेकिन 50 यानी कि 55 रुपये का ये है। 150 मुझसे जो मिस्टेक से हो गया, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ ही अगर आपको आज का ये प्रोडक्ट बेटर लगा हो तो आप इस वीडियो को एक लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।